होम रेमेडीज़ हो सकती हैं। पहला तो जब हिचकी आना शुरू हो तो धीरे धीरे पानी पिएं। दूसरा, एक छोटा चम्मच चीनी खाई जा सकती है, उससे भी हिचकी रुकती है। और नेक्स्ट ये कर सकते हैं कि थोड़ी देर ब्रीथ को होल्ड करें, मतलब सांस को रोकें। इन तीन होम रेमेडीज से अगर आराम नहीं होता, ये वैसे तो ये टेम्प्रेरी रिलीफ देंगे, लेकिन मान लीजिए नहीं आराम होता है तो इसके लिए कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन की हम लोग बात कर लेते हैं। तो हिचकी के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन में पहली है नक्स वोमिका 30। नक्स वोमिका 30